अल्लाह के बनाए कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज असल जिंदगी में अलग होती है, पर टीवी और मूवीज में इनकी आवाज बिल्कुल अलग दिखाई जाती है। नंबर 1, ईगल। आसमान का राजा ईगल। इस परिंदे को फिल्मों में पावरफुल दिखाने के लिए इसकी आवाज को बहुत तेज और डरावना बना दिया जाता है, लेकिन हकीकत में अल्लाह की इस मखलूक की आवाज कुछ इस तरह सुनाई देती है। नंबर 2, लायन। शेर की दहाड़ इतनी ताकतवर होती है कि इसे 8 किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है, लेकिन फिल्मों में इसे और भी भयंकर बना दिया जाता है। असल जिंदगी में इसकी दहाड़ कुछ इस तरह की होती है। बेशक अल्लाह की हर मखलूक अपने आप में एक अजूबा है।